लोकप्रिय गायिका और अब राजनीति में सक्रिय मैथिली ठाकुर ने सोशल मीडिया पर अपनी छवि को लेकर हो रहे कथित दुष्प्रचार पर कड़ी प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने कहा कि उनके खिलाफ चलाए जा रहे फर्जी पीआर अभियान और उनके नाम से फैलाए जा रहे झूठे बयानों से वह बेहद आहत और निराश हैं। मैथिली ने स्पष्ट शब्दों में अपील की है कि उनकी तस्वीरों और नाम का गलत इस्तेमाल तुरंत बंद कर दिया जाए। उन्होंने सवाल उठाया कि किसी की छवि खराब करने के लिए लोग आखिर कितनी हद तक जा सकते हैं। उनके अनुसार पहले उन्होंने इस मामले पर चुप्पी साधी थी, लेकिन अब स्थिति इतनी बढ़ गई कि उन्हें सार्वजनिक रूप से सामने आकर अपनी बात रखनी पड़ी है। इसी बीच मैथिली ठाकुर ने राजनीति में अपनी नई भूमिका को लेकर भी प्रतिक्रिया दी है। भारतीय जनता पार्टी के टिकट पर दरभंगा जिले की अलीनगर विधानसभा सीट से जीत दर्ज करने के बाद वह अब विधायक बन चुकी हैं। हाल ही में बंगाल चुनाव प्रचार में भी सक्रिय रहने के बाद उन्होंने स्वीकार किया कि राजनीति उनके लिए एक नया क्षेत्र है और वह अभी सीखने की प्रक्रिया में है। उन्होंने मीडिया और जनता से अनुरोध किया है कि उन्हें थोड़ा समय और स्थान दिया जाए ताकि वह राजनीतिक जिम्मेदारियों और कामकाज को बेहतर तरीके से समझ सके और जनता के हित में सही ढंग से काम कर सके। मैथिली ठाकुर का सफ़र संगीत की दुनिया से शुरू होकर राजनीतिक तक पहुंच गया। वह एक प्रसिद्ध लोक और शास्त्रीय गायिका के रूप में जानी जाती हैं और रियलिटी शो राइजिंग स्टार के माध्यम से उन्होंने देश भर में लोकप्रियता हासिल की थी। अपने भाइयों के साथ मिलकर पारंपरिक गीत को नया आयाम देने वाली मैथिली ने इस बार अलीनगर सीट पर एक मजबूत राजनीतिक प्रतिद्वंदित्व को हराकर बिहार विधानसभा में जगह बनाई है और सबसे युवा विधायकों में से एक बन गई है। उन्होंने अपने समर्थकों और प्रशंसकों से भी भावुक अपील की है कि किसी भी व्यक्ति की छवि को नुकसान पहुंचाने के लिए सोशल मीडिया का गलत इस्तेमाल कतई न करें। मैथिली ने चेतावनी दी है कि उनकी पहचान या व्यक्तित्व का दुरुपयोग राजनीतिक या निजी फायदे के लिए किया जा रहा है, तो इसे बर्दाश्त कतई नहीं किया जाएगा। वर्तमान समय में वह एक साथ संगीत और राजनीति दोनों क्षेत्रों में सक्रिय है और यह दौर उनके लिए चुनौतीपूर्ण होने के बावजूद उन्होंने साफ कर दिया कि वह गलत व्यवहार के खिलाफ मजबूती से खड़ी नजर आएंगी।